हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं टेक्नो फ़ोन साइलेंट नहीं है फिर भी कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे, इसी सेटिंग्स में आना है और अब नीचे आकर फ़ोन ऐप को खोजना है जिससे फ़ोन लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर ऐप आ चुका है, इस ऐप पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और अब यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। ऐसा करने से कोई नंबर डिलीट नहीं होगा। तो अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। कैसे रीस्टार्ट करेंगे, तो देखिए जो फ़ोन का पावर बटन है जिससे मोबाइल लॉक होती है, इस बटन को कुछ सेकंड तक दबाकर रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीस्टार्ट का, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे ही फिर से क्लिक कर देंगे तो फ़ोन अपने आप ही स्विच ऑफ होकर स्विच ऑन हो जाएगा। इससे आपका कुछ भी डिलीट नहीं होगा और जो भी फ़ोन में प्रॉब्लम रहेगी सब ठीक हो जाएगी। तो इतना करने के बाद अब आपको आपके फ़ोन में जो वॉल्यूम वाली बटन है इसे दबाना है। तो इस तरह ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे थ्री डॉट पर, तो यहाँ पर वॉल्यूम का ऑप्शन है रिंग का, अगर यह साइलेंट होगा तो आप इसे फुल कर देना और इस तरह आप जैसे ही कर लेते हैं जो प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी। फिर जब भी फ़ोन आएगा तो आवाज़ आएगी। तो इस तरह ठीक कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।